हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जब कभी आप अपने स्मार्टफ़ोन को अपने किसी दूसरे को यानी कि अपने दोस्तों को भी अगर आप अपने स्मार्टफ़ोन को शेयर करते हो यानी कि दे देते हो, तो भाई आप पता करना चाहते हो कि भाई वो मेरा कौन-सा एप्लीकेशन को ओपन कर रहा है या फिर कौन-सा वेबसाइट में विज़िट हो रहा है, ये सारा जानकारी आपको नहीं होता है। तो इस सिचुएशन में आप करो कि अपने स्मार्टफ़ोन के स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन कर लो। जी हाँ दोस्तों, इससे क्या फ़ायदा कि जो अगला बंदा है वो क्या यूज़ कर रहा है, किस एप्लीकेशन को ओपन कर रहा है, वो सारा डिटेल आपको पता चल जाता है। लेकिन गाइस कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि अपने स्मार्टफ़ोन के स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करने नहीं आता। जी हाँ दोस्तों, इनेबल करने नहीं आता या फिर उसकी जो सेटिंग है वो करने नहीं आता। तो वो मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने स्मार्टफ़ोन के स्क्रीन रिकॉर्डिंग को आप इनेबल कर सकते हो। अगर उसमें कोई ज़रूरी सेटिंग है तो वो कैसे आप कर सकते हो, सारा डिटेल में स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्द से जल्द फटाफट वहाँ लाइक कर दो। एंड चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं हो तो वहाँ भाई आपको रेड बटन दिख रहा है, उसे दबा के सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना, ताकि जो हमारे नए नए लेटेस्ट वीडियोस आएंगे उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। तो चलिए गाइस, अब बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं हम अपने स्मार्टफोन की स्क्रीन पर।